आज हम बात करेंगे अस्थमा के रोगियों के लिए ऐसी क्या खाने में चीज़ें हैं जो जहर के जैसे आप लोगों के लिए काम कर सकती हैं। तो आयुर्वेद एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है और जो हमेशा एम्फेसिस करता है आहार विहार के ऊपर कि आपका खाना कैसा होना चाहिए और दिनचर्या कैसी होनी चाहिए। तो आज मैं आपको 5 ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आपको बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। सबसे पहले कॉम्बिनेशन आ जाता है दही का। जी हाँ, जितने भी अस्थमा के रोगी हैं उनके लिए ये पॉइजन की तरह काम करेगा। दूसरे नंबर पे सारी तरह की डेयरी जैसे दूध जो है, मलाई है, मिठाई है, खोया है और काफ़ी हद तक घी भी है, लेकिन घी कहीं कहीं एज अ मेडिसन यूज़ हो जाता है। तो बाकी चीज़ें डेयरी प्रोडक्ट्स में जितनी भी आती हैं वो आप लोगों के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं है। लस्सी भी इसमें एक प्रोमिनेंटिंग चीज़ में आ जाती है। तीसरे नंबर की अगर मैं बात करूं तो शहद और घी का कॉम्बिनेशन, आप इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आप दोनों चीज़ें मिला के लेते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा जहर का काम कर सकती हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो बासी खाना, जब भी हम रात का बचा हुआ खाना या 4 घंटे के बाद का बना हुआ खाना यूज़ करेंगे तो वो जो खाना है वो हमेशा हाई बात को एग्रावेट करेगा। मूली, अगर मैं बात करूं, मूली एक ऐसी चीज़ है खाने में जो अस्थमा के रोगियों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसके अलावा लास्ट चीज़ है खीरा। खीरा जो है ब्लोटिंग करता है और गैस्ट्राइटिस की फॉर्मेशन करता है और बात का सब्सटेंस हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो ये चीज़ें खाने में बंद कीजिए और फिर आप अपने शरीर में बदलाव देखिए। आज हम बात करेंगे अस्थमा के रोगियों के लिए ऐसी क्या खाने में चीज़ें हैं जो जहर के जैसे आप लोगों के लिए काम कर सकती हैं। तो आयुर्वेद एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है और जो हमेशा एम्फेसिस करता है आहार विहार के ऊपर कि आपका खाना कैसा होना चाहिए और दिनचर्या कैसी होनी चाहिए। तो आज मैं आपको 5 ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आपको बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। सबसे पहले कॉम्बिनेशन आ जाता है दही का। जी हाँ, जितने भी अस्थमा के रोगी हैं उनके लिए ये पॉइजन की तरह काम करेगा। दूसरे नंबर पे सारी तरह की डेयरी जैसे दूध जो है, मलाई है, मिठाई है, खोया है और काफ़ी हद तक घी भी है, लेकिन घी कहीं कहीं एज अ मेडिसन यूज़ हो जाता है। तो बाकी चीज़ें डेयरी प्रोडक्ट्स में जितनी भी आती हैं वो आप लोगों के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं है। लस्सी भी इसमें एक प्रोमिनेंटिंग चीज़ में आ जाती है। तीसरे नंबर की अगर मैं बात करूं तो शहद और घी का कॉम्बिनेशन, आप इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आप दोनों चीज़ें मिला के लेते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा जहर का काम कर सकती हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो बासी खाना, जब भी हम रात का बचा हुआ खाना या 4 घंटे के बाद का बना हुआ खाना यूज़ करेंगे तो वो जो खाना है वो हमेशा हाई बात को एग्रावेट करेगा। मूली, अगर मैं बात करूं, मूली एक ऐसी चीज़ है खाने में जो